हम लोग प्लान करके आए थे कि हमारे भी बहुत अच्छे थे। मैं बोलते मेरे एक और टाइम ले मतलब बता नहीं आई थी कि हम दोनों का है तो दूर होता है तो उसको भी कवरेज मुझे आ रहा है। चल तो उनका भी मेरा साइड हुआ अबे भाई तो पूरी बात तो बता भाई। ये तो गार्डन में उतना जा रहा है कि ना हुआ कि ये मुझे जा रहा भाई नहीं, फायदा वो नहीं, जाने का अभी चूतिया कट रहा है भाई। तो फायदा वो जानेगा जब आए कोई फायदा नहीं है। वापस आ रहे थे अब लीला की तरफ जब जा रहे थे तो गाड़ी में भी बैठे हुए थे तो भी उसने बोला बीच में भी इनसिक्योर हो गया था भाई वो, जब ये तो जैसे उसने कुछ ऐसी बोला ना तो प्राची ने जवाब नहीं दिया। जो सा हो ब्लैक लेवल वो भी था लोग और नहीं भी साले ऐसे तो ड्राइवर वाली नौकरी कर Next stop, Kidscity Drive. मालिक को लोग पी रहे हैं उसके बाद फिर वो कुछ करने लगे ना चिंता था ऐसे कुछ कर रहा था मैं देखा उसने जैसे करते तो मैं जो प्राची चाकरी का जो साला वो चेक होने की कोशिश कर रहा था उसने वैसे मना कर दिया चिंता की साइड से मुझे लग रहा था Next stop, John Garland Boulevard. भी सेवन तक भाई लड़की बहुत तेज है, बहुत तेज है भाई। भाई हटने ही ना दे मैं जो उसको किसी के साथ जाना ही नहीं था यार टेंथ वाली तो नहीं पता। मैं वाली जैसे आगे हुए तो कह रहा था लीला से बात हुई हमारी तो ये कह रहा था भाई मेरा इस टाइम भी लीला वहाँ जाने का प्लान था तो अपनी तो फरवरी में फिर कह रहा कि फरवरी में जाऊँगा तो कह रहा मेरे को भी ले जाना ये वो प्राची कह रही मैं भी चलूँगा। हाँ जिंदर का इसको बंद कह रहा हाँ हम लोग गाड़ी रेंट कर लेंगे मैं कहता गाड़ी अदर स्टेट के लिए नहीं होती है गाड़ी तो भाई ऐसे ऐसे नहीं होगी बात। सारे को बन गया फिर तब और ज़्यादा फिर वो लग गया इसके बाद तो फिर कोई काम नहीं वो गंदे गंदे जोक मांग रहा था बीच में को जो जैसे जो वो मार रहा था ना तो मैं रिएक्ट नहीं कर रहा था भाई, चुटकी जो मार रहा था तो भाई ये लोग मतलब कि पीछे Next stop, Martin Hill Road. और उन्होंने सुना नहीं का मैं सुन लिया मैंने क्या बात है भाई शंकरी को बैठ किसी उसमें नहीं है भाई क्या शंकरी का भी बताओ कोई स्टोरी चाकरी को चंदन की गाना मार रहा था। अब तो तगड़ी तक मार रहा था मेरा बहुत बड़े के भी अब उसकी फोटो में बस होती कर रहा है जो लाइट वाइट फेंक रहा है मेरा बहुत बड़े की गाड़ी और शाम को मैंने गाली देते हुए देखा नहीं। मैं जाऊँ बहुत देखे इतना तो शोर है कि भाई उसको चाहिए था बंदा जो उसे लेके जाए डाउनग्रेड कर रहा था वो। तो सबके बाद भाई वो भी चूतिया बैंक का हंस रही Next stop, Pendleton Drive. और ऐसी क्लास में मारा था एक बार उसने दोस्त ने जाते होते हुए ना सारा केशव भी था सारे हंस रहे अब वहीं बैठ के देख रहे हैं भाई तो मैं कहता हूँ क्या कितना जो मारा उसने भाई उससे भी घटिया नंबर की डाउनग्रेड जो मार रहा था वो बैंक जो उससे निकल गई एप्पल फोन से डालने के लिए तू लगा के डाल दे उसी बात पे तो कह रही थी रात की सुना नहीं था मैंने सुन लिया क्या करूँ क्या अगर बैंक के हट थोड़ी Next stop, Albion Road. अबे बार बार यही जोक मारा जा रहा था। एक कपल जा रहा था लंबा सा लड़का था और छोटी सी कहता कि पेन ड्राइव बड़ी है पोर्ट को तेरा ही फोन छोटा ही है मैं कह रहा भाई हर केस में ऐसा नहीं होता क्या पता वो छोटी हो आई उसकी पेन ड्राइव हर केस में अप्लाई नहीं होता है बड़ा बंदा है तो बड़ी पेन ड्राइव पे जा यार घर पर ऐसे करेगी पर अब मारूंगा अपनी मार पहले भाई की लड़ाई बातों के बारे में डांट पड़ा भाई सही में देख के Next stop, 5250 Finch Avenue West. ऐसे कौन करता है वो प्रॉपर कर रहा है कि भाई शायद उसकी कुछ मिल जाएगा पकड़ा रहा है अच्छा ये ले लो जैकेट ले लो ये भी ले लो बॉडी गार्ड का साइज उसकी गार्ड से बड़ा Next stop, Kipling Avenue. पैसे तेरे बुरा
थोड़ा ही मैं कहता ज़्यादा बोल नहीं रहा था बार बार फिर ना फिर ये ना देना इधर बोल कर गाड़ उठाओ तो मान जा अच्छा मैं यहाँ से उतर डाउन कर देंगे ये तो आता है मन में ऐसे घर जाऊँ फिर ऐसे होना जाऊँ वापस ये आएगा ना मेरे मैसेज पे आगे जिससे ज़्यादा आज के टैक्स फाइल हाँ उसका है मुझे भी है टैक्स फाइल कर लो इसको मैरी किस्मत है मैरी ये है देखना ये वाला है क्या पैसे नहीं देंगे टैक्स वाले तेरा नहीं देंगे यार क्या क्या टैक्स फाइल करके तो मतलब अभी नहीं वैसे क्या इसको बड़ा वैसे मैं तो अगर एक तो कम होती है तुम्हारी कम थी Next stop is Benton Avenue. क्या क्या होता है तो जो क्या होता है EI पर कितना था एक तो एक बार टैक्स जो कटता था चेक में वो कितना था बाकी एक वेदर वाले टैक्स होते हैं जनवरी टू वो तो वही भर दियो जो तेरे बेनिफिट है वो तो आएंगे फाइल तो कंप्लीट रखी ना जॉब की है वैसे फाइल तो भर ही देते हैं क्योंकि 18 साल के बाद इंडिया में हाँ करना इंटरव्यू मैं इधर मेरे इंटरव्यू कर रहे हो भाई डॉक्यूमेंट ही नहीं है क्या चाहिए साइन करके दीजिए तो जब आपके डॉक्यूमेंट कोई भी डॉक्यूमेंट है ना जहाँ पहले रह रहे थे हार्ड कॉपी एटलीस्ट मैं उसे दे दी थी वापस तो ऐसे ही उसका भी साइन करवा के ले ली कहीं पर भी नाम हो तुम्हारा इस पे जो भी ये वाली दे देना नहीं होता या दे देंगे इसमें Next stop is Benton Avenue. तो चेंज कर देंगे उस अपडेट करके आगे कर देना तो वो डॉक्यूमेंट करवा ये बस डायरेक्ट देगी वहाँ जो दे नहीं सब पे लेनी पड़ेगी सब में तो चलेगा नहीं वो रास्ते भी जा सकते हैं इधर अंदर ये नंबर है हैं Next stop, Milady Road. इसकी फोटोकॉपी करा के सब सुबह वही ऐसी हुआ है 30 डाल देते हैं टाइम होता है पर कोई डाल दो पता नहीं एक बार मैं डाला तो भी डाले पहले बच्चे लग गया होगा क्या करता हाँ आवाज़ करता है पहले तो करता नहीं था वैसे करते हैं ड्राइवर पहले मैं तो 2 त्योहार भी क्या उसके से कुछ नहीं करा मैंने एक बार कम डाले तो मांग रहा है मैंने कहा डाल दो डाले फिर भी हैं Next stop, Ardwick Boulevard West. मैंने पकड़ी थी तो नहीं बच्चे बर्फ तो पड़ रखी थी ना कोई वहाँ पे स्कीइंग कर रहे थे लोग इनके लिए थी बड़ा कर रहे थे डाली हुई थी मतलब तो ऐसा लग रहा था पहाड़ों पर है वो गिरी हुई थी बस बाढ़ बाढ़ नीचे इनका प्राइस पता क्या पेंडे ही है कि सस्ता नहीं है मुझे पता नहीं थी वो सही है महंगे थोड़े अर्ली मॉर्निंग निकल रहा है तुम तो बीच में एक वो आता है नोट पेड करके आता है Next stop, Ardwick Boulevard East. मोस्ट लोग था निकल रहे हैं ठीक है मुझे इलेक्ट्रिक में मिलती आवाज़ है टायरों की तो आवाज़ आई आती है इतना चार्ज हो गया कि कितना लंबा चलती रहती है ये पूरा दिन ठंडी हो गई यार बाहर ही था Next stop, Blue Mike Road.
यार एक चीज़ भी नहीं यार जैसे तो वो तो वहाँ भी नहीं प्रेस कर दिया मैंगो वाला भाई ऐसा मत करे यार और अकेला पीरा बहन के लोग तुमने नहीं पिया था कितने का यार कितने का था मैं जो 7 था 8 आज $9 लगा मैंने तो बहन जो से पर नवा साला बर्फ की बर्फ डाल के दे दी बोलने वाले मना करी थी अपने की बर्फ पड़ डालो से नहीं पिया रियल फूड ना हो हिडन चिप के ओके मैसेज तो भरा हुआ है हाँ मतलब जैसे तूने लगवा दिया 6 महीने का लगता है Next stop, Hazel Drive. यूज का लगवा दिया हमने चाहे काम है लेकिन 10 साल का लगता है तो पहले ट्रिप प्लान हो फिर इसकी चलेगा 700 की टिकट है आराम से यूके ना देख लिया बोल लेके तो एक साथ तो देखी है ऑनलाइन अभी आज ही देखी है मैं तो मशीन देखता हूँ 700 में राउंड ट्रिप फिर जाना पड़ता स्कॉटलैंड घुमा देगा घुमा तो नहीं साले ऊपर आएंगे ना 4 महीने की हाँ हाँ देख ले फ्री में ही बता देगा अच्छा क्या हाँ तूने इससे नहीं कराया था इससे कराया था तेरे तेज क्यों दे क्यों क्या नहीं था वो तो है तेरे में दिक्कत तो है क्या मिला भी करके मंगा देना पार्सल मिला से Next stop, 2397 Finch Avenue West. कितना कॉन्फिडेंस इतना था ऐसा उस दिन वो दे रहा था हमने उल्टे होने के लिए तो भाई भैया की गलती हम तो कह रहे हैं सबकी आईडी लगवा दे मैं लगवाई दूंगी ये कोई लगती नहीं होगी भाई इतनी मेरे हिसाब से ये क्या करना है हाँ काम चल रहा अपना बढ़िया रोस्टेड गार्लिक और फिर सामान आ गया नहीं यहाँ तो बहुत छोटा है हाँ वही उसके लिए वो वेरिफिकेशन लगती है पासपोर्ट पे यहाँ पे यहाँ कनाडा आ गया डायरी लिखा हुआ है सर्विस जब यहाँ भी आ जाएगा तब वेरीफाई करेंगे वहाँ से ऐसे ही छोड़ के जाएंगे ऑलवेज चेक Next stop, Weston बोल Road. के नहीं जैसे जैसे कई पार्सल बाहर किसी को छोड़ के चले जाते हैं वो जब अगर तू घर पे है तेरे को पकड़ाएंगे तो ही जाएंगे नहीं तो पार्सल वो हो जाएगा मैं जो कहते हैं घर आके ले वहाँ आके ले लो हाँ उससे बड़े वही है तो हमारी को लेके आएगा उसको ले जाइए उठाने के लिए अट्टा के प्रोडक्ट्स हैं उसमें अट्टा के नोएडा की पिरामिड में 500 में डाले मेरे Next stop, Arrow Road. पिरामिड है अबे यार न्यूयॉर्क के क्या प्लान है छोड़ो सब बस उन्हें 25 नंबर तो खराब कर दिया वो उसके बाद ओल्ड मॉन्क गया छक्कू के पास छक्कू से मैं नॉर्मली वो निकलवाएंगे दो ओल्ड मॉन्क लेने हैं $30 की कह रहा है ओल्ड मॉन्क कोई 450 से लेगा कहाँ से कह रहा है ऐसी कोई मिलती है उसके फोटो दिखाई उसने ऐसी नहीं पेज की वो फोटो दिखाई है उसने चल भाई ऑर्डर बुक कर दो पर करना क्या है भाई अभी तो आपका कुछ नहीं पता जब तक नहीं पता मैं वाला हो करना क्या है उसको मैसेज कर सकते लोग पता क्या करना है न्यू ईयर पे न्यू ईयर पे करेंगे भैया पूछ रहे भैया आप निकल रहे हो निकलो भाई 31 को निकल रहे हैं मेरे ख्याल से टैची तो अंदर चले गया वहाँ से 31 को निकल जाओ पार्टी करके जब हो सकते हैं यार निकल जाओ 31 को निकलो पार्टी करेंगे साथ में अगर घर करेंगे तो घर नहीं करनी यार घर में क्या है दारू पे की बस फिर बस हो जाएगी भाई हाँ मजा कब चलें Next stop, Oakdale Road. Reactivation Care Center Finch site. लास्ट वीक गया था मेरे साथ तू नहीं था ना कौन सा इन्फ्लेशन आया है लास्ट वीक से बंदे भाई मॉल 2 घंटे पेपर खराब कर देंगे डबल थोड़े दिन डिस्काउंट के लिए है भी नहीं कभी क्रेजी डिस्काउंट नहीं होता है हाँ मैं तो ये बोल रहा हूँ कहते इन्फ्लेशन आ रहा है इन्फ्लेशन स्पेशल 12 बंदा भाई फुल प्राइस नहीं देगा अरे लोगों की नौकरी जा रही है वही सबसे बढ़िया तो यहाँ से टिकलिंग चलती है
येलो है येलो लाइन मतलब सेंट जॉर्ज पे है ऊपर जाने में तो ये बताने की जा रही है फिंच वेस्ट फार्मर से 10 मिनट यहाँ पहुँचा था जेन स्ट्रीट पे इससे मतलब इससे और जेन स्ट्रीट थोड़ा सा दूर बाद में कहाँ पहुँच येलो लाइन की बहुत पास ये वैसे रोड यहाँ निकला है इस बार अभी अब ठंड आने वाली है ऐसे वाले इंतजार करें यहाँ मजा आ जाएगा है ना Next stop, Oakdale Road. Reactivation Care Center Finch site. भाई मिलेगी वो तो भाई पक्की मिलेगी मैं तो कुछ तो मिले ना नौकरी मिल रही है ना स्टॉप पर ले स्टॉप पर भाई जब तक एक नली वाली बढ़ती है तब तक बढ़ी लगती है बस हाईवे के आसपास नहीं है 400 बोल वगैरह का इस हाईवे तक हाईवे चढ़ा जा साइकिल भाई हाईवे पे चढ़ाई भाई Next stop, Ilana Drive. चल के हाईवे में पुलिस ने Alright guys, vending storage facility. चांस सही से नहीं है वो वाला वहाँ उससे आ रही है ऊपर जहाँ से एंटर हो रही ये क्या है रे स्पीड कार है ना LRT जो है ये अभी ये जो अपने कॉलेज के बाहर निकल रही है हाँ सही हो जाएगा थोड़ा अच्छा हो जाएगा वो आधी बना कनेक्टिविटी बड़ी हो जाएगी यार और क्या। डाउनटाउन वाले से लोगों को बहुत आसानी हो जाएगी जो काफ़ी लोग रहेंगे यहाँ के और छत्तीस से जो ये ट्रैफिक हो रहा है ना सॉरी स्पीड कार आएगी भाई और उससे ये स्पीड कार ट्रैफिक भी नहीं चलेगा ना फिर वो अलग ही ट्रैक उसका हाँ वही तो इसमें पर वो लाइट के हिसाब से चलेगी वो फिर भी धीरे चलती है यार हाँ Next stop, James पहले Street. उतना टाइम दिखा रहा था और कम 10-15 मिनट का ही फर्क था ये धीरे चलेगी तो ये भी गाड़ी साथ चलती है गाड़ी रेड लाइट पे चलेगी बट चलेगी और रेड लाइट पर ही स्टॉप रहती है होनी नहीं चाहिए वैसे फास्ट स्टॉप दो किलोमीटर में एक स्टॉप है ना हमारे घर के पास ओनली 4-5 स्टॉप हर बस के बीच बीच अब इसमें स्टॉप भी करना है बियर स्टोर पता है ना अभी दारू नहीं करेंगे ना शाम से पूछता नहीं ऑफर का तो शाम प्लीज है वो कौन दो एंजल आई थोड़ा बता दो भाई Jane and Finch to Humber College, World Humber College. वो है तो इतना सिंपल वर्ड है तो 4 लेटर बोलिए दिखाने का खाएगी भी नहीं हो कहाँ पे देखा तुमने बाइक के बारे में मतलब फोटो देखो कि लड़की तभी नाम कुछ अच्छा ही रखा है बोले Next stop, Driftwood Avenue. दिखा नहीं रखा है ना उसको भाई धोनी की भी इससे प्यारी है भाई मुझे धोनी वो की कर दिया ये दिखाने का खाए भी नहीं विराट और उसकी जो छुपाते फिरते हैं सुहाना जाता है भाई एक तो बहुत बात ही भाई है चारों की बेटी इतनी काली हो गया तो बंदी काली भाई निगाह से पी लिए भाई लड़का जो है वो तब भी ठीक है ये बस तो बाकी मेरा कोई भी मिल जाए बस मिल जाए Next stop, Top Fifth Avenue. रिकॉर्ड हो रहा है कैमरा मिला कर वो काट दो बार विकलांग की तरफ ही बैठ चले तो वही गया मार के देखता हूँ खड़ा हो रहा है नहीं हो रहा देखते सर वो तो आई है शेर है तू शेर रोड थोड़ा बहुत Next
stop, Tobermory Drive. तो फोन चलेगा तो हमारे ड्राइव अगला स्टॉप तो Next stop, 1685 Finch Avenue West. ड्राइवर ड्राइवर बच्चे का कहाँ यूज़ करनी है आप तो यूज़ करके देंगे वही अच्छा आपके वीडियो होगी या फिर सब करें आता भी समझते ही नहीं Drive now we go home. Next stop, Sentinel Road. What the hell? कौन हीरो था भाई ये कौन हीरो था ये आगे उतार रहे हैं वो बोला ना राइट कैन यू गो होम My friend, little drive, drive, you can go home, my friend. Little drive, it's okay, just don't talk. What's that? वो इसमें ही चलाया टोपी उतारे गाना आ रहे हैं यार वो तो रेंज नहीं है रेंज सिटी में Next stop, Brumfield Lane. यार सीन तो तगड़े थे भाई यार मजा आ गया वही ना बहुत तगड़ा था भाई कार ऐसे गंदी हो गई थी भाई तगड़ी लग रही थी भाई क्यों देखो भाई पूरी गंदी हो जाए पूरी फैन जो कलर ही चेंज हो जाए जो सारी काफी हो जाए तो भी लोग अरे वहाँ वो उसका वो स्टोर खुला है वहाँ पे ए से कौन सी कंपनी है वो हाँ विंटर वेयर वाली नमक हाँ वो भी जगह होता है मैं तो चाह रहा हूँ जहाँ पहले हो गया मतलब को एंटर में जब गया था Next stop, Finch West Subway Station. भाई कल हमारे साथ भी हुआ जैसे हम गए घूमने भाई सब बैठ था और जहाँ गए ब्लू माउंटेन भाई वहाँ पे जल्दी बंद हो गई इतना रश भाई देसी बंद हुआ वो तो बैठ गए अभी बर्फ यहाँ पे बर्फ पड़ी थी भाई ये बर्फ नहीं पड़ी वही कल सो आ रहा था इंडिया वाला फील कर रहा है कि जो फैमिली बॉय को छुट्टियाँ आ गई है भाई तो जा सकता है टिकट करा के खर्चा नहीं करना है कि पहले लौटा है फिर देख घर से जाएगी ना निकलते यार वही बॉक्सिंग डे है ना तो ये सब लोग साथ जा रहा हूँ मुझे प्रोडक्ट मतलब जैसे किस कंपनी काम कर रहा है प्रोडक्ट वैसी है भाई तो उसका छुट्टी लेने के साथ नहीं करेगा बेचेगा कौन ले सकता है वेट में ना वेट हमें दे यहाँ तो ऐसे होती रहेगा रहेगा भी मतलब भी छुट्टी चल रही है तो यहाँ से तो बड़ी हुई घर पे बढ़ गई जो उसी टाइम आया भाई तो भाई खेलने चल रहा हूँ इतनी वजह से बात नहीं करनी थी
अपने अपने बारे में बताना था मैंने नहीं बताया कि मैंने कहा कि कोकिला पे काम करता है अपना ब्रेक का सिविल लिखा हुआ था ना सिविल ब्रेक लेने जाऊंगा अब मैं सुपरवाइजर में जाएंगे मैं वहाँ से उठ के Next stop, Finch West Southern Station. ये रहता है ओपन एंड में ज़्यादा नहीं होता है मुझे लग रहा है कौन से उसमें था कौन सा क्लाइंट हमारे यहाँ देख और सुना कर मुझे यहाँ पे जितनी स्टार्टिंग होती हमारा भी परेशान है अनपढ़ आ रहा है जो अबे हाँ वैसे यार पता ही नहीं लगता यहाँ पे देखता क्या रहा है इसने बता दी है ना यहाँ पे क्लोजिंग कर दी टाइम कर दी 5 मिनट अच्छा भाई मैं तो भाई बोल दो भाई मेरे को भी याद नहीं रहा था मैं बोल रहे खुद वीडियो भेजी भाई वीडियो है मैसेज वीडियो